बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पानीपाग को नहीं पुणी आसूची बड़ सूचना नुआ अपडेट। बंगोपसागर सृष्ट होता डिप्रेसन अवपातर रूप नहीं फल आसंता 30 तारिख पर्यंत राज्यर दक्षिण ओडिशा रे एभली पाग लगी रही जनापड़ी। एपटे राज्य में बढ़ुची शीत काली पुणी आहरी बढ़ शीतर परिमाण सेपटे डराउछि भूकंप। ओडिशा प्रति भूकंप भय नहीं सतर्क सूचना। आउटे राज्य को पुणी आसूची आउ एक लघुचाप आगु प्रबल वर्षा नहीं संभावना। एपटे थराइब शीत सेपटे प्रबल बर्षिब। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुछंती आजिर ताजा खबर। तेबे याकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु। जदि पाउछंती आपनकर सांगो साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे मोड़ नेला अवपात बंगोपसागर सृष्टि होला अवपात। सुदूष लघुचाप क्षेत्र घनीभूत हो दक्षिण पश्चिम एवं पार्श्ववर्ती दक्षिण पूर्व बंगोपसागर एक अवपात परिणत होइछे। फल यह अधिक घनीभूत होबार संभावना थिबा पानीपाग विभाग कहिछे। अवपात पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी तमिलनाडु पुडुचेरी और दक्षिण आंध्र उपकूल होबार संभावना रहिछे। तेबे अवपातर सीधासलख प्रभाव एबे आउ ओडिशा पर पड़िबो नाही बोली कुआ जाउथले भी आगु को वर्षा लगी रही जहाँकि दक्षिण ओडिशार किछि जिले में प्रबलू मध्यम धरण वर्षा हो पारे बोली कहुचे। एपटे दक्षिण ओडिशार जिलार किछि स्थान में वर्षा लगी रही। तेबे आसंता काली 29 तारिख पर्यंत वर्षा हो पारे बोली कहुचे एवं 29 तारिख पर पागर हो पारे बड़ परिवर्तन। सेपटे आसुची आगु को आउ एक लघुचाप पुणी राज्य को प्रबल वर्षा फेरी पारे। एपटे एही दिन ठारू बढ़ी पारे शीतर परिमाण होइपारे भयंकर कुहुड़ी। आसंता 30 तारिख राज्य में पारद तलमुआ होइपारे। भुवनेश्वर समेत उपकूल ओडिशार रातिर तापमात्रा 3 ରୁ 5 डिग्री कमी पारे। दक्षिण उपकूल में 25 ରୁ 29 तारिख में कुहुड़ी संभावना रही। तेबे आज एवं आसंता काली दक्षिण ओडिशा रे मध्यमरू प्रबल वर्षा होइपारे बोली आंचलिक पानीपाग केन्द्र आकलन दैछे। तेबे अभ्यंतर अंचल में गतकाली रातिर तापमात्रा 2 डिग्री बढ़ी पर 2 दिन जाए यह बदलिबनी। तेबे डिसेम्बर सुधा 2 डिग्री आहरी कमिबो एवं डिसेम्बर पहिलारू सुखिला और खराटिया पाग रहिबो। बंगोपसागर सृष्ट लघुचाप प्रभाव में आसंता काली 29 तारिख मध्यमरू प्रबल वर्षा हो पारे। तेबे गजपति गंजाम कंधमाल मालकानगिरी रायगड़ा कोरापुट और नवरंगपुर में वर्षा हो पारे बोली कहुचे। तेबे राज्य में 12टी स्थान तापमात्रा 15 डिग्री तले रही। सेपटे भूकंप नहीं पड़ुछि भय। गतकाली भूकंप भली थरी उठिला 3 जिला केन्दुझर जाजपुर भद्रक लोके छानिया। तेबे केन्दुझर जाजपुर और भद्रक जिला को छानिया कला विस्फोरण भली शब्द 100 किलोमीटर पर्यंत सुभिला शब्द। तेबे यार प्रकृत कारण वर्तमान सुधा जना पड़ी नथिया बेले लोकों को भयभीत किंबा आतंकित न होबा पई परामर्श दिया जाइछे। तेबे एथरा वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगु को नुआ अपडेट पई हम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।